الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. محترم مولانا حسين جلال الدين علی صاحب، محترم انجینئر محمد سلیم صاحب، دوست علی صاحب، ڈاکٹر اسلام خان صاحب، اجاز احمد اسلم صاحب، بزرگوں، بھائیوں اور محترم خواتین، اس وقت آپ سب حضرات یہ بات جانتے ہیں کہ دو دن قبل 2016 اکتوبر 2019 میں یہ مقدمہ جو 1950 سے شروع ہوا تھا اس کی ہیئرنگ مکمل ہو گئی، اور 17 اکتوبر 2019 کو سپریم کورٹ نے یہ رولنگ دی کہ مولڈنگ آف ریلیف اس طرح کے کمپلیکیٹڈ سول میٹرز میں ایک ایشو اور بھی ہوتا ہے جسے مولڈنگ آف ریلیف کہتے ہیں. مولڈنگ آف ریلیف میں یہ ہوتا ہے کہ تمام پارٹیوں سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کس حد تک اپنے موقف سے نیچے آنے کے لیے تیار ہیں. مولڈنگ آف ریلیف میں اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ عدالت کسی فریق کی کسی بات کو تسلیم نہ کرتے ہوئے اپنے طور پر کوئی ایسا ریلیف تلاش کرنے کی کوشش کرے جو اس کے خیال سے حالات کے مناسب ہے، اور حالات میں وہی ان کے نزدیک بہتر فیصلہ ہے. بابری مسجد کا جو مقدمہ ہے وہ ہندوستان کی تاریخ کا، اپنی نوعیت کا منفرد مقدمہ ہے. اگر ہم اس کو اس اعتبار سے دیکھنے کی کوشش کریں کہ ایک جھوٹ جو پہلی بار 1949 میں گھڑا گیا اور 1989 میں اسے لیگل شیپ دیا گیا، وہ آج زبان زد عام ہو گیا ہے. اس ملک کی اکثریت غیر مسلموں کی غالباً یہ سمجھتی ہے کہ 1528 میں اس مقام پر کوئی مندر تھا جسے توڑ کر مسجد بنائی گئی، اور پھر ان میں ایک بڑی اکثریت وہ ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ رام چندر جی اسی مقام پر پیدا ہوئے تھے. ظاہر ہے کہ یہ ایک بنیادی نقطہ ہے کہ جھوٹ اتنی بار بولا جائے کہ وہ سچ ثابت ہونے لگے. اگر آپ اس مقدمے کی نوعیت کو دیکھیں، آپ جانتے ہیں کہ تھوڑا سا، میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ سامنے آئے، حالانکہ اس مسئلے پر میں اس سے پہلے بھی کئی بار گفتگو کر چکا ہوں، تو تفصیلات تو آپ کے سامنے ہوں گی، لیکن اختصار کے ساتھ میں چند باتیں کرنا ضروری سمجھتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ یہ مسجد 1528 میں، یعنی 1936 ہجری میں، ایودھیا میں بابر کے ایک کمانڈر میر باقی نے بنوائی تھی. یہ مسجد 1528 سے لے کر 1949 تک اس میں برابر نماز ہوتی رہی ہے. البتہ ایودھیا ایک ایسا مقام ہے جس کے بارے میں عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہندوؤں کی مقدس ترین جگہ ہے، لیکن بہرحال یہ بات بھی آپ کے سامنے رہنی چاہیے کہ ایودھیا ہندوؤں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، بودھوں کے لیے اور جینیوں کے لیے، ان چاروں طبقات کے لیے ہمیشہ سے ایک مقدس جگہ رہی ہے. اور بعض معاملات میں سکھوں کا بھی دعویٰ ہے کہ ان کے بھی کچھ خاص گردوارے اور کچھ مذہبی پہچان یہاں سے وابستہ ہے. تو یہ کہنا کہ ایکسکلوزیولی ہندوؤں کے لیے یہ جگہ مقدس رہی ہے، یہ بات صحیح نہیں. آپ ابھی بھی یہ جانتے ہوں گے کہ بابری مسجد کے علاوہ وہاں ایودھیا میں آج بھی کئی مسلمانوں کی مسجدیں ہیں، قبرستان ہیں. پہلی بار یہ تنازع 1855 میں پیدا ہوا،
और अवध के नवाबीन ने। और ये तनाज़ा पैदा होने की वजह भी ये थी कि अंग्रेज़ों के आने से पहले इस किस्म की कोई बात अयोध्या के बारे में, रामचंद्र जी की जन्मभूमि के बारे में इस तरह की कोई बात कभी नहीं कही गई। अंग्रेज़ों ने पहली बार आने के बाद अपने गेजिटियर में ये कहना शुरू किया कि बाज़ हिंदू या हिंदू ये समझते हैं कि रामचंद्र जी जो है इसी मस्जिद में पैदा हुए थे। और फिर कुछ ट्रैवलर्स, सयाह जो हिंदुस्तान आते रहे हैं, बिलखसूस इतालवी ट्रैवलर्स, फ्रेंच ट्रैवलर्स, चाइनीज़ ट्रैवलर्स और जापानीज़ ट्रैवलर्स, इनमें से बाज़ लोगों ने अपने ट्रैवलर्स रिकॉर्ड में, अपने ट्रैवलर्स ट्रैवल लॉग में, यानी सयाह सफ़रनामों में ये बात कही है कि यहाँ के लोग, यहाँ के बाज़ हिंदू ये दावा करते हैं कि यहाँ पे ही राम जन्मभूमि राम जन्मभूमि है और मुसलमानों ने राम की मंदिर को तोड़कर यहाँ मस्जिद तामीर की है। ये हिंदुओं का दावा है। चूँकि ये बात मैं इसलिए भी कह रहा हूँ कि ये सब चीज़ें मुकदमे के अंदर आगे आएंगी। फिर आप जानते हैं कि 1885 में महंत रघुवर दास जो निर्मोही अखाड़ा के, और ये यानी 1855 में ये तनाज़ा पैदा हुआ था और वहाँ पर एक चबूतरा बनाया गया बाबरी मस्जिद के बाहरी सहन के किनारे पर, और उस चबूतरे पर मूर्तियाँ रखी थी और हिंदू वहाँ पूजा करते थे और निर्मोही अखाड़ा उसका पुजारी था, वहाँ का पूजा यानी पूजा की जिम्मेदारी निर्मोही अखाड़ा पर थी। 1885 में पहली बार निर्मोही अखाड़े की तरफ से उनके महंत रघुवर दास ने फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर एक सब जज के अदालत में एक मुकदमा दायर किया कि यहाँ पर हमारे श्रद्धालु आते हैं बारिश में, बरसात में, सर्दी में, गर्मी में, और उनको हमेशा परेशानी होती है, तो हमें यहाँ पर एक शेड डालने की इजाज़त दी जाए चबूतरे पर। ये मुकदमा एक हिंदू ब्राह्मण जज की अदालत में दायर किया गया था जो जयकिशन नाम के जज थे। उन्होंने इस मुकदमे को यह कह के खारिज कर दिया, आप ज़रा इन अल्फाज को ज़रूर नोट करें, उन्होंने ये कहा कि मस्जिद के बिल्कुल पीछे पुश्त पर चबूतरे के एडजेसेंट जो है वो मस्जिद है जहाँ मुसलमान पंच वक्ता नमाज पढ़ते हैं, यहाँ अगर भजन कीर्तन की इजाज़त दी जाए तो उससे नमाजियों की नमाज में खलल पड़ेगा, इसलिए हम ये इजाज़त नहीं देते। फिर एक बात और भी याद रखिए कि 1885 में जब ये मुकदमा निर्मोही अखाड़ा की तरफ से दाखिल किया गया था तो उसमें उन्होंने ये बात कही थी अपने हलफनामे में कि हमारे पश्चिम में मस्जिद है और हमारे पूरब में कब्रिस्तान है, यानी उन्होंने ये माना था कि हमारे पश्चिम में बाबरी मस्जिद है। और फिर उसके बाद वो मुकदमा अगली अदालत में चैलेंज हुआ, वहाँ भी उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और ये कहा कि यहाँ पर इस चबूतरे पर निर्मोही अखाड़े को पूजा का हक़ तो हासिल है लेकिन मालिकाना हक़ हासिल नहीं है, टाइटल इनका नहीं है, टाइटल बाबरी मस्जिद का है उस चबूतरे पर भी। उसके बाद आप जानते हैं कि 22 दिसंबर 1949 की रात में चंद शरपसंद अनासिर ने चबूतरे पर से मूर्तियां उठाकर, जबकि मुसलमान नमाज पढ़कर ताला लगाकर मस्जिद से चले गए थे, मूर्तियां उठाकर अंदर दाखिल कर दी, और जब मुसलमान सुबह की नमाज पढ़ने आए फजर में तो वहाँ एक तनाज़ा हो गया कि यहाँ पे राम प्रकट हो गए हैं, आप नमाज नहीं पढ़ सकते। वहाँ उस वक्त डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे के नायर, उन्होंने उसमें मुदाखलत की और कहा कि यह जगह मुतनाज़ा हो गई है, इसलिए जब तक कि अदालत का फैसला ना हो उस वक्त तक हम इसे ताला लगा देते हैं, तो ताला लगा दिया गया। ये सिलसिला ज़ाहिर है कि ये एक इवेंट था जो फैज़ाबाद में हुआ था, पूरे मुल्क के मुसलमानों का उससे बहुत बड़ा ताल्लुक नहीं था, लेकिन ये सिलसिला चलता रहा। और आप जानते हैं कि पहला मुकदमा गोपाल विशारद की तरफ से 1950 में दाखिल किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि हमको यहाँ पूजा का हक मिलना चाहिए।
1950 में. उसके बाद फिर अगला मुकदमा दाखिल किया गया, फिर तीन मुकदमे हिंदुओं की तरफ दाखिल हुए और चौथा मुकदमा सुन्नी वक्फ बोर्ड की तरफ से 1961 में दाखिल हुआ. और ये मुकदमा चल ही रहे थे वहाँ पर कि 1 फरवरी 1986 में एक अदालत के फैसले के ज़रिए से, जबकि जो फरी जिसने मुकदमा दायर किया था वो कोई फरीक नहीं था इस मुकदमे में, उसने ये कहा था कि ये जो ताला लगाया गया है एडमिनिस्ट्रेशन के हुक्म से, ये ताला खोला जाए और हमको मूर्तियों की पूजा करने की इजाज़त दी जाए. जज ने किसी भी फरीक को, यानी मुसलमानों को भी और किसी और फरीक को भी, इसकी इत्तला नहीं दी कि इस तरह का केस हमारे यहाँ फाइल हुआ है. जब मुसलमानों को ये मालूम हुआ तो मोहम्मद हाशिम जो वहाँ अयोध्या में रहते थे उनकी तरफ से जो एक फरीक थे इस मुकदमे में, ये दरख्वास्त लगाई गई कि हमें सुना जाए और हमारे सुने बगैर आप कोई फैसला न दें. लेकिन उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया और शाम में 5 बजे ये फैसला सुना दिया गया कि ताला खोल दिया जाए, ताला गलत लगाया गया और पूजा की इजाज़त दी जाए. और फिर आप जानते हैं कि इस वक्त में, यानी जब मूर्तियां रखी गई उस वक्त भी मुल्क में मरकज़ में भी और रियासत में भी कांग्रेस की हुकूमत थी. गोविंद वल्लभ पंत जो है वहाँ चीफ मिनिस्टर थे यूपी के. और जब ताला खोला गया उस वक्त भी राजीव गांधी की सरकार मरकज़ में थी और रियासत में भी कांग्रेस की हुकूमत थी. और ताला जब खोला गया तो उसकी बहुत बड़े पैमाने पर दूरदर्शन के जरिए से तशहीर की गई कि राम जो अब तक के बंद थे, कैद में थे, अब उनको खोल दिया गया और अब उनकी पूजा के दर्शन वगैरह हो सकते हैं. पहली बार पूरे मुल्क के मुसलमानों को ये पता चला कि ऐसा कोई वाक़या फैज़ाबाद में है जहाँ पर एक मुसलमानों की एक मस्जिद पर कब्ज़ा करके उसमें मूर्तियाँ रख दी गई और अब मूर्तियों को बाज़ाब्ता वहाँ पूजा करने की इजाज़त दी जा रही. 1989 में कांग्रेस के ज़रिए से वहाँ शिलान्यास करवाया गया और वो शिलान्यास भी ये कहा गया कि ये मुतनाज़ा ज़मीन पर नहीं है, लेकिन बहरहाल बाद में अदालत के फैसले से मालूम हुआ कि वो मुतनाज़ा ज़मीन में ही है. आप देखिए कि उसके बाद ये होता है कि बीजेपी ने 1986 में पहली बार इस इशू को अपने हाथ में लिया. विश्व परिषद और वो बीजेपी इस मामले में अंदर आई और उसके बाद से फिर उसने इस मसले को पूरे मुल्क में कैश करना शुरू किया, उसको बनाना शुरू किया. और 1989 और 91 में आप जानते हैं कि ये अडवाणी साहब ने रथ यात्रा निकाली थी सोमनाथ से अयोध्या तक और उनको फिर मुजफ्फरपुर बिहार में गिरफ्तार कर लिया गया था. लेकिन ये इस वाक़े को, इस मसले को मुल्की सतह पर फैलाने का काम में न सिर्फ विश्व हिंदू परिषद बीजेपी शामिल है बल्कि कांग्रेस भी उसकी पूरी तरह से जिम्मेदार है. 1989 में एक मुकदमा और फाइल किया गया और ये मुकदमा, ये इसलिए बता रहा हूँ आपको कि यही वो मुकदमा है जो इस केस में, इस पूरे केस को मोल्ड करने का रोल प्ले कर रहा है. 1989 तक के ये दावा किसी मुकदमे में नहीं किया गया था कि यही राम की जन्मभूमि है और ये जो बीच का गुंबद है उसके नीचे ही राम पैदा हुए थे. 89 में राम जन्मभूमि न्यास जो विश्व हिंदू परिषद और बीजेपी और वहाँ के मुकामी साधुओं ने मिलकर बनाया था, उसने एक मुकदमा फाइल किया और उस मुकदमे में ये बात कही गई कि हमें ये जो जगह है, ये जगह राम की जन्मभूमि है, यहाँ राम पैदा हुए थे और ये हमारा अकीदा है, ये हमारी आस्था है. ये आस्था की बात 1989 में की गई, उससे पहले तक उस जगह से आस्था की बात नहीं कही गई थी. चाहे गोपाल विशारद ने केस दाखिल किया था 1950 में ये कहकर कि हमको यहाँ मूर्तियों की पूजा की इजाज़त दी जाए. निर्मोही अखाड़ा ने यह कहकर केस दाखिल किया था कि चूंकि मूर्तियां बाहर रखी थी वो बाहर से अंदर लाकर रख दी गई हैं, इसलिए चूंकि हम वहां मूर्तियों की पूजा करते थे इसलिए हमको यहां पूजा करने की इजाज़त दी जाए. तो 1989 में पहली बार बीजेपी और
इनके शातिर दिमागों ने यह समझा कि ये जो मुकदमे आ रहे हैं, चले आ रहे हैं पीछे से, इस मुकदमे में हमारा मसला नहीं ठहरता कहीं भी और हम हार जाएंगे। चुनांचे उन्होंने एक चीज़ घड़ी और ये कहना शुरू किया कि ये हमारे आस्था का इशू है कि यहीं राम पैदा हुए थे। उसके बाद आप जानते हैं कि 1992 में बाबरी मस्जिद शहीद हो गई, 6 दिसंबर 1992 में, जिस वक्त में मरकज़ में कांग्रेस की सरकार थी और यूपी में कल्याण सिंह की हुकूमत थी, और उसके बाद जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। ये मुकदमा 1989 तक के फैज़ाबाद में चलता रहा, उसके बाद एक अदालत के फैसले के ज़रिए से इसे लखनऊ में मुंतकिल किया गया, और लखनऊ में जब मुंतकिल हुआ तो उसके बाद से वहाँ ये लगातार चलता रहा। और आप जानते हैं कि इस मुकदमे का जो फैसला दिसंबर 2010 में हुआ, वो फैसला 3 जजेस थे, जस्टिस अग्रवाल, जस्टिस शर्मा और जस्टिस एस यू खान, इन तीनों ने अलग अलग फैसला लिखा और 2 जजेस के फैसले को मिलाकर जो अक्सरती फैसला बना उसमें ये कहा गया कि ये जगह जो है ट्रैवलर्स के रिकॉर्ड के मुताबिक, एक बात और समझने की कोशिश कीजिए कि लखनऊ के बेंच ने, लखनऊ की अदालत ने निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्फ बोर्ड को मुकदमे से खारिज कर दिया था ये कहकर कि ये लिमिटेशन बार हो गया, यानी ये मियाद के बाहर हो गया, इसलिए कि ये उन्होंने ये कहा कि ये पोजेशन का केस है, डिक्लेरेशन का केस नहीं है। डिक्लेरेशन के केस में 6 साल की मुद्दत होती है, यानी जिस दिन तनाज़ा पैदा हुआ उसकी 6 साल के अंदर आपने अगर केस दाखिल कर दिया तो आप क्लेम कर सकते हैं उस जगह को। और उन्होंने कहा कि ये डिक्लेरेशन पोजेशन का मुकदमा था इसलिए ये खारिज हो गया। सुन्नी वक्फ बोर्ड का ये कहना था कि ये हमारा मुकदमा जो है वो डिक्लेरेशन का नहीं, पोजेशन का नहीं, डिक्लेरेशन का, जिसके अंदर 12 साल की मुद्दत होती है और 12 साल की मुद्दत में चंद दिन बाकी, यानी 3-4 दिन बाकी रह गए थे जब ये मुकदमा फाइल किया गया था 1961 में। लेकिन बहरहाल कोर्ट ने यह कहकर खारिज कर दिया कि ये मियाद से बाहर है, लिमिटेशन क्रॉस कर चुका है, इसलिए ये टाइम बार हो गया, मुकदमा खारिज कर दिया सुन्नी वक्फ बोर्ड का। मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको, देखिए मजा का खेज फैसला है। उसके बाद ये कहा कि निर्मोही अखाड़े का भी लिमिटेशन से बाहर हो गया, दोनों फरीकों को बाहर निकाल दिया, अब बच गए लल्ला विराजमान, यानी 1989 का जो केस था वो केस बाकी रह गया। लेकिन मुल्क के सेकुलरिज्म को बचाना था, ये दिखाना था कि इंसाफ किया गया सबके साथ में, तो फिर अदालत ने ये कहा कि जो ट्रैवलर्स के रिकॉर्ड हैं, यानी सयाहों ने के जो सफ़रनामे हैं, उससे ये पता चलता है कि ये जगह हिंदू और मुसलमान मुश्तरका तौर पे इस्तेमाल करते थे अपनी इबादत के लिए। यानी ये भी अजीब किस्म का वह है, मजहब का खेज फ्रॉड है इसके अंदर। क्या आप ये बताइए कहीं ऐसा वाकया पूरी दुनिया में आपने देखा है कि हिंदू और मुसलमान एक ही जगह पर यानी इबादत करते हों, एक ही इमारत के अंदर? तो ये कहा कि ये जगह ट्रैवलर्स के रिकॉर्ड ये बताते हैं, सफ़रनामे ये बताते हैं कि ये जगह हिंदू और मुसलमान मुत्तफ़िका तौर पर, मुश्तरका तौर पर इसको इस्तेमाल करते थे। चुनांचे चूँकि 3 फरीक हैं, 3 लोग हैं जिन्होंने दावा किया है बुनियादी तौर पर, तो तीनों लोगों के दरमियान में ये एक तिहाई की ज़मीन तकसीम कर दी जाएगी। और ये कहा चूँकि राम जन्मभूमि रामलला विराजमान बीच में है, तो जो मरकज़ी गुंबद है वो दिया जाएगा राम लल्ला विराजमान को, और इधर क्या साइड वाला निर्मोही अखाड़े को, और इस साइड वाला जो है वो सुन्नी वक्फ बोर्ड को। ज़ाहिर है कि इस मुकदमे को, ये 2010 दिसंबर में हुआ था और 2011 में ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में आ गया, और सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन सब ने, यानी को किसी ने भी उस फैसले को कबूल नहीं किया। लखनऊ का जो फैसला था, लखनऊ का जो फैसला था वो 8,000 पेजेस पर मुश्तमिल है, 42,000 डॉक्यूमेंटेशन उसके अंदर दाखिल किए गए थे, जिसमें से 19,000 डॉक्यूमेंट्स पर इस मुकदमे में रिलाय किया गया यहाँ पर, इसमें सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जब मुकदमा शुरू हुआ, यानी 2011 में ये दाखिल हुआ और 2011 से लेकर 2017 तक ऐसे ही पड़ा रहा, कोई अदालत या कोई जज उसको हाथ लगाने के लिए तैयार नहीं था, जानता था कि ये सेंसिटिव इशू है।
البتہ اس میں یہ کہا گیا کہ چونکہ اس مقدمے میں بہت سارے ڈاکومنٹس ایسے ہیں جو پرشین میں، گرومکھی میں، ہندی میں، اردو میں لکھے ہوئے ہیں، اس لیے اس کا انگریزی میں ترجمہ کروایا جائے۔ پہلے یہ ذمہ داری عدالت نے لی، لیکن 2017 تک کے اس پر کچھ کام نہیں ہوا۔ 2017 میں عدالت میں پھر یہ بات طے ہوئی کہ جو فریق جس ڈاکومنٹ پہ رلائی کرنا چاہتے ہیں اس کا ترجمہ وہ خود کروائیں گے۔ چنانچہ ہر پارٹی نے ان کا ترجمہ کروایا۔ البتہ جو بحث ہوئی تھی لکھنؤ کے اندر الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ میں، وہ پوری بحث ہندی میں تھی، تو اس کے ترجمے کی ذمہ داری یو پی گورنمنٹ نے لی۔ جب یہ ترجمے داخل ہوئے تو ہمارے طرف سے یہ آبجیکشن ہوا کہ یہ ترجمے ناقص ہیں، غلط ہیں، تو عدالت نے کہا کہ جو آدمی جس ترجمے کو غلط سمجھتا ہے وہ اس پر آبجیکشن ریز کرے اور اس کا صحیح ترجمہ فراہم کرے۔ یعنی میں بتا رہا ہوں کہ یہ کیس کس طرح سے لڑکتا رہا۔ 2018 میں جب یہ مقدمہ فائنلی شروع ہوا تو اس موقع پر چیف جسٹس نے یہ بات کہی کہ یہ ایشو بڑا سینسیٹیو ایشو ہے اور اس میں دو ملک کی دو بڑے طبقے ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ عدالت کے فیصلے کے بجائے آپسی گفتگو، مذاکرات اور ثالثی کے ذریعے اس مسئلے کو سلجھا لیا جائے۔ مسلم مسئلہ بورڈ نے یہ بات کہی اور مسلمانوں کے مسلم فریقوں کی طرف سے یہ بات کہی عدالت میں کہ ہم ہمیشہ گفتگو اور ثالثی کے ذریعے سے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی کئی بار کوشش ہوئی ہے اور یہ کوشش ناکام اس لیے ہوئی کہ دوسرا فریق ہٹ دھرمی پہ آباد آتا، وہ اپنے جگہ سے ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں تھا اور اس کا یہی مطالبہ تھا کہ آپ اس جگہ سے دستبردار ہو جائیں۔ چنانچہ وہ ثالثی کی کوشش شروع ہوئی۔ ثالثی کے لیے جو تین نام متعین کیے گئے اس میں ایک جسٹس خلیفۃ اللہ جو تامل ناڈو کے رہنے والے تھے، ایڈوکیٹ پانچو، سری رام پانچو جو ایک جرنلسٹ بھی تھے اور ایک وکیل بھی تھے جو تامل ناڈو کے رہنے والے تھے، اور شری شری روی شنکر۔ ہم نے اس پر پہلی ہی میٹنگ میں جب یہ ثالثی نے شروع کیا اس کمیٹی نے تو ثالثی کمیٹی نے صرف فریقوں پر اکتفا نہیں کیا۔ آپ دیکھتے جائیے کہ کیسے کیسے پیتر بازیاں اس کیس میں ہوئی ہیں۔ یعنی ہونا تو یہ چاہیے کہ جو فریق ہے اس معاملے میں ان کو بلا کر پوچھا جائے بھائی کیا کوئی سمجھوتا ہو سکتا ہے، کیا نہیں ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ایک بڑے کراس سیکشن سے، مسلمانوں کے بھی بہت سارے لوگوں سے گفتگو کی، کچھ ریٹائرڈ بیوروکریٹس ہیں، کچھ ریٹائرڈ ججز ہیں، کچھ انٹلیکچوئلس، سو کالڈ انٹلیکچوئلس ہیں، کچھ مذہبی رہنما ہیں، کچھ مسلم تنظیمیں ہیں اور پھر فریق ہیں، اور ہندوؤں سے بھی انہوں نے اس طرح بات کی۔ اور ثالثی کمیٹی میں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ چونکہ میں بھی اس میں ایک بار شامل ہوا ہوں پرسنل لا بورڈ کی طرف سے، ثالثی کمیٹی میں جب ہم لوگ گئے بات کرنے کے لیے تو پہلی میٹنگ میں ہم نے یہ مسئلہ اٹھایا کہ شری شری روی شنکر تو کسی بھی طرح سے ثالثی کے لیے فٹ نہیں ہے، اس لیے کہ اس مسئلے پر وہ ایک سٹینڈ لے چکے ہیں، بلکہ انہوں نے اللہ مسلمانوں کو دھمکی دی تھی اگر تم اس مسئلے کو ریزالو نہیں کرو گے ہندوؤں کے حق میں تو یہاں سیریا بن جائے گا، دوسرا سیریا ہو جائے گا ہندوستان۔ تو ایسے شخص کو ثالثی کمیٹی میں نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال جسٹس خلیفۃ اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی بات ہم نوٹ کر لیتے ہیں، لیکن بہرحال وہ زیادہ نہیں بولیں گے، وہ آپ سے ہم سنیں گے صرف۔ چنانچہ وہ تھوڑی دیر بعد اٹھ کے چلے گئے، ہماری جو گفتگو ہوئی وہ ان دونوں کے درمیان میں ہوئی، لیکن ہمیں یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ ثالثی کمیٹی کہہ تو یہ رہی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کو، ہمارا کوئی اسٹینڈ نہیں ہے، ہم نیوٹرل ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ بتائیے آپ کہاں تک آ سکتے ہیں، لیکن ثالثی کمیٹی کے یعنی جو ذمہ دار تھے، چیئرمین تھے خلیفۃ اللہ صاحب نے اور جسٹس یعنی ایڈوکیٹ پانچو نے بھی بار بار یہ بات کہنے کی کوشش کی کہ دیکھیے اگر مسجد کا فیصلہ آپ کے حق میں آ بھی جائے تو کیا آپ وہاں مسجد بنا سکیں گے؟ کیوں نہ اس موقع کو اس بات کے لیے استعمال کیا جائے کہ ہم اس کے عوض، مسجد کے عوض، حکومت سے کچھ ایسے مطالبے کر لیں جو مسلمانوں کے بنیادی مطالبے ہیں۔ انہوں نے خود ہی سجیسٹ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ جو آثار قدیمہ کے تحت جو بہت ساری مساجد
اس وقت جہاں نماز نہیں ہو رہی ہے اس کو کھول دیا جائے نماز کے لیے. اور پھر 1991 کا جو قانون تھا عبادت گاہوں سے متعلق, آپ جانتے ہیں کہ جب بابی مسجد شہید ہونے سے پہلے نرسمہا راؤ نے ایک قانون بنایا تھا 1991 میں کہ بابری مسجد کے علاوہ جتنی عبادت گاہیں ہیں ہندوؤں کی, مسلمانوں کی, سکھوں کی, عیسائیوں کی, وہ 1947 میں جس عبادت گاہ کی جو پوزیشن تھی وہ اعلیٰ ہی باقی رہے گی. تو اس کا مطلب تھا بابری مسجد کے علاوہ تمام مساجد کو ایک طرح کا پروٹیکشن اس قانون سے ملا تھا. تو ثالثی کمیٹی نے کہا کہ اس قانون کو اور سخت بنا دیا جائے تاکہ کسی اور مسجد پر کوئی دعویٰ نہ کیا جا سکے. اور بھی کچھ باتیں انہوں نے کہی کہ اور بھی کچھ مطالبے آپ رکھ سکتے ہیں, بتائیں کیا ہو سکتا ہے. ہمارے طرف سے یہ بات کہی گئی کہ دیکھیے مسجد ہماری ملکیت نہیں ہے, ذاتی پراپرٹی نہیں ہے. مسجد اللہ کا گھر ہے, جو اللہ کے لیے جو چیز وقف ہو جاتی ہے مسجد کی زمین وہ تا قیامت مسجد ہوتی ہے. یہ مسجد کسی مندر کو توڑ کر یا کسی ہندو عبادت گاہ کو توڑ کر یا کسی کی زمین پہ ناجائز قبضہ کر کے نہیں بنائی گئی. اس لیے شرن ہم اس مسجد سے دستبردار نہیں ہو سکتے. انہوں نے کہا ہم دستبردار ہونے کی بات نہیں کر رہے ہیں آپ سے, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ بدلے میں لے لیا جائے, گفٹ کر دیں آپ, مصالحت کر لیں آپ اس معاملے میں. ہم نے کہا وہ دستبرداری ہی ہے ہمارے رستی. اور آپ کا یہ خیال ہے کہ اس سے مسلمانوں کے اندر کچھ حوصلہ بلند ہوگا, ہمارا خیال ہے کہ مسلمان ڈی موڈلائز ہو جائیں گے. اور مسلم قیادت سے آپ یہ مطالبہ کر رہے ہیں پرسنلا بورڈ سے کہ وہ بابری مسجد کے عوض کچھ سودے بازی کر لے, یہ ہم کو زیب نہیں دیتا, یہ کوئی مسلمان نہیں کر سکتا ہے. بہرحال ہم نے, انہوں نے بہت سارے باتیں کہی, اس میں وجاہت حبیب اللہ بھی آ گئے تھے اور بھی لوگ تھے, بہت ساری باتیں سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھیے آپ ایسا کریں گے تو بہت فرق واقع ہو جائے گا. اور دیکھیے ہم تو اس لیے بھی کہہ رہے ہیں آپ سے, شری شری روی شنکر کے جانے بات, اس لیے بھی کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے ہم آر ایس ایس اور ہندوتو کی جو بڑی طاقتیں ہیں ان کو کمزور کر دیں گے. وہ جو ہندو مسلم تنازع پیدا کر کے اس ملک میں کمنل فضا بنانا چاہتے ہیں ان کے ہاتھ ٹوٹ جائیں گے اگر آپ اس طرح کا فیصلہ کر دیں, اور آپ کا اسٹیچر مسلمانوں کا اس ملک میں بہت بلند ہو جائے گا. ہم نے کہا دیکھیے جو چیز ہمارے بس میں نہیں ہے وہ ہم نہیں کر سکتے. چنانچہ وہ ثالثی کی طرف سے ہماری بات ان کے سامنے آ گئی. ایک دوسری بار بھی انہوں نے بلایا, اور تقریباً مسلمانوں کے جتنے مذہبی رہنما تھے اور جو لوگ اس مقدمے سے جڑے ہوئے تھے ان سب نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. ہمارے وکیل کئی بار ثالثی پینل میں جاتے رہے, بہرحال یہ چیز ریجیکٹ ہو گئی. اور اس کے بعد ثالثی کمیٹی نے اپنی رپورٹ 3 مہینے کے بعد, 2 مہینے کا وقت ملا تھا, انہوں نے 1 مہینے کا ایکسٹینشن اور لے لیا, اور 3 مہینے کے بعد انہوں نے اپنی رپورٹ یہ کہہ کے داخل کر دی کہ ثالثی فیل ہو گئی, ہم کسی نتیجے تک نہیں پہنچے. اس کے بعد مقدمہ اصلاً شروع ہوا. اور پہلے چونکہ یہ کیس نمبر 1 ہمارا کیس تھا, یعنی مسلمانوں کی بات بھی سمجھیے کہ آپ, اس مقدمے میں مسلمانوں کی طرف سے 8 فریقین تھے, 2 مقدمے سنی سینٹرل وقف بورڈ کی طرف سے داخل ہوئے تھے, اور 6 مقدمے انڈیویجول طور پر محمد ہاشم کی طرف سے, حاجی محبوب کی طرف سے, حافظ صدیق کی طرف سے, مختلف لوگوں کی طرف سے جو ایودھیا کے رہنے والے تھے ان کی طرف سے داخل ہوئے تھے. تو مسلمانوں کی طرف سے تقریباً 8 مقدمے تھے اور ہندوؤں کی طرف سے 5 مقدمے تھے, اس طرح 13 یا 14 مقدمے تھے اس کیس کے سلسلے میں. تو پہلا مقدمہ تو مسلمانوں کی طرف سے تھا حافظ صدیق کا, لیکن انہوں نے سنوائی کی 3rd اور 4th مقدمے سے, یعنی ہندو فریقوں کو موقع دیا. ہمارے طرف سے ڈاکٹر راجو دھون تھے عدالت میں, اور شیکھر نافڑے تھے سینئر ایڈوکیٹ, اور میناکشی ایڈوکیٹ تھے, اس سے پہلے ڈاکٹر راجو رام چندرن بھی تھے جمعیت علماء کی طرف سے, جو بعد میں ان کو وڈرا کر گئے تھے. تو یہ مقدمہ جب ان کا شروع ہوا تو ان کے مقدمے میں پہلے شروع نرموہی اکھاڑا کی طرف سے سوشیل کمار جین نے بات شروع کی, اور سوشیل کمار جین صحیح ڈھنگ سے مقدمے اپنی پیروی نہیں کرتے, یعنی پیش نہیں کر سکے. تو دوسرے دن چیف جسٹس انڈیا نے ان سے کہا کہ بھائی آپ کی تیاری نہیں ہے, آپ کچھ اور وقت دے لیں, بعد میں آپ آئیے. اس کے بعد دوسرے فریق نے شروع کیا, تو جو رام للہ براجمان تھے ان کے طرف سے پاراسن اور سی ایس ویدناتھن نے گفتگو کی. اس پوری گفتگو کا محاصل یہ تھا کہ ہمارا عقیدہ ہے, ہماری آستھا ہے کہ رام یہیں پیدا ہوئے تھے. ہمارے طرف سے بار بار راجو دھون کی مداخلت کرتے رہے اور ان سے یہ پوچھتے رہے کہ آپ کی آستھا کی بنیاد کیا ہے.
तो उन्होंने कहा अकीदे और आस्था की बुनियाद नहीं पूछी जाती है, आस्था है बस, उसके लिए किसी बुनियाद की जरूरत नहीं है। बहरहाल उसके बाद वो इस केस में उनकी पूरा जोर इस बात पर था कि एक तरफ तो हम आस्था को पूरी ताकत और कुव्वत से अदालत सामने रखें और दूसरी कोशिश ये थी कि ये दावा करें कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड या ये कि ये जो बाबरी मस्जिद है इसमें अनइंटरप्टेड 1528 से लेकर 1949 तक अनइंटरप्टेड नमाज नहीं होती रही है। और बाज़ वक्त उन्होंने ये भी दावा किया कि 1934 से 1949 तक यहाँ पे मुसलमान नमाज नहीं पढ़ी। फिर निर्मोही अखाड़े की तरफ से भी ये बात होती रही, बाद में फिर दोबारा उन्होंने इसमें उनको मौका मिला और वो उनके दावे की बुनियाद ये थी कि चूंकि चबूतरे पर हम पूजा कर रहे थे और मूर्तियाँ यहाँ से अंदर मुंतकिल की गई तो हमारा राइट यहाँ से मुंतकिल होकर अंदर चला गया, इसलिए हमको अंदर का कब्जा मिलना चाहिए। मतलब उन्होंने ये नहीं कहा पूजा का राइट मिलना चाहिए बल्कि कहा कि टाइटल हमारे नाम होना चाहिए। और अदालत में ये सीन भी देखने लायक था कि निर्मोही अखाड़ा राम जन्मभूमि राम ये जो न्यास था रामलला विराजमान की तरफ से जो केस दाखिल हुआ था उसकी मुखालफत कर रहे थे और ये उनकी मुखालफत कर रहे थे, उनके दरमियान ये लड़ाई चल रही थी कि कब्ज़ा हमारा होना चाहिए, वो कह रहे हैं कब्ज़ा हमारा होना चाहिए। वो ये साबित करने में तुले हुए थे कि ये तो बाहर थे, इनका क्या ताल्लुक अंदर से, मूर्तियाँ कैसी भी रखी गई हूँ लेकिन उनका ताल्लुक जो था वो चबूतरे पर से था। उसके बाद उन्होंने एक मसला ये भी छेड़ा कि जो सयाह आते रहे हैं यहाँ पर, टिफिन थेलर का खास तौर से जिक्र किया गया कि सयाहों ने बार बार ये बात कही कि ये जगह राम जन्मभूमि है और हिंदुओं का ये दावा है, तो सयाहों की बात के अंदर ऑथेंटिसिटी है, उसको कबूल किया जाना। एक सयाह ने नहीं कहा, कई सयाह ने कहा। फिर उन्होंने बास गेजेटियर्स का हवाला दिया जो अंग्रेज़ों के ज़माने में तैयार हुए थे और वो कहा कि अंग्रेज़ों ने भी अपने गेजेटियर में लिखा कि ये राम जन्मभूमि है। जब हमारा वक्त आया, मतलब जब राजीव धवन खड़े हुए, देखिए हमारे सामने तीन चीज़ें थी जिसको जिस पर गुफ्तगू करनी थी। पहली बात तो ये थी कि जो केस इन्होंने बिल्टअप किया था, ये केस बिल्टअप किया था कि वहाँ पर 85 कसौटी पिलर का एक मंदिर था, भव्य मंदिर था जो 1528 से पहले वहाँ मौजूद था, जिसको तोड़कर ये मस्जिद बनाई गई। उनके तरफ से दो मज़ाद दावे किए गए, किसी ने कहा कि ये बाबर ने तोड़ा है और किसी ने कहा ये औरंगज़ेब ने तोड़ा। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये कसौटी पिलर का मंदिर था जो इसके नीचे है दबा हुआ था और उसी पर ये मस्जिद तामीर की गई। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जो खुदाई की है, और ये बात आपको मालूम चाहिए कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कई बार वहाँ खुदाई की है और आखिरी बार कोर्ट के ऑर्डर से वहाँ खुदाई की थी। उन्होंने कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये निशानदेही की है अपनी रिपोर्ट में कि उसके नीचे एक भव्य मंदिर था और उसके वो आसार भी उन्होंने तलाश करके पेश किए हैं, तो वो भी हमारे हक में, वो सबूत भी हमारे हक में जाता है। तीसरी बात उन्होंने कही कि इनका जो मुकदमा है वो टाइम बार हो चुका है और उसकी वजह ये है कि ये बाबरी मस्जिद में ये लोग 16 दिसंबर से, यानी 22 दिसंबर नहीं 16 दिसंबर से ये नमाज नहीं पढ़ रहे थे। 16 दिसंबर 1949 से ही वहाँ नमाज नहीं हो रही थी, तो 16 दिसंबर 1949 से अगर आप काउंट करेंगे तो जब 1961 में दिसंबर 1961 में इन्होंने मुकदमा दायर किया तो उस वक्त ये 12 साल की मियाद ख़त्म हो चुकी थी, तो ये टाइम बार होने की वजह से ये आउट हो चुके हैं इस केस में से। ये बातें उन लोगों ने अपने तौर पर उसमें रखी। जब डॉक्टर राजीव धवन खड़े हुए तो पहली कोशिश उन्होंने ये की कि उनके मुकदमे को डिमोलिश करें। उन्होंने कहा कि आप कोई ऐसी सबूत पेश करें तहरीरी तौर पर या किसी ऐसी शक्ल में। उन्होंने कहा देखिए आस्था बेबुनियाद नहीं होती है, ऐसा नहीं होता कि आप कहें कि मेरी आस्था से जुड़ गई है। उन्होंने कहा कि हमने यहाँ पे वो परिक्रमा यानी वो भी किया है, यहाँ पे जो तवाफ़ करते हैं उसको भी एक वो परिक्रमा
परिक्रमा किया था, इस वजह से ये जगह अब हमारे लिए मुकद्दस जगह हो गई। तो डॉक्टर राजेंद्र ने मजाक उड़ाते हुए कहा, चल जस्टिस भूषण से कहा, चलिए आप कहाँ और हम चलते हैं, सिविल लाइन की तरफ तवाफ करते हैं, तो यहाँ क्लेम करते हैं कि ये मंदिर की जगह है। थोड़ी देर के लिए मजाक, तो उन्होंने ये कहा कि देखिए आस्था के लिए कोई चीज़ प्रकट होनी चाहिए, कोई चीज़ नज़र आनी चाहिए, कोई आसार दिखने चाहिए जिसकी बुनियाद पर आप कहें कि यही यहाँ राम पैदा हुए थे, यही हमारी आस्था है। उन्होंने कहा कैलाश मानसरोवर में बर्फ के बर्फबारी के बाद वहाँ पे एक मूर्ति की शक्ल प्रकट होती है, उसके बुनियाद पर आस्था वहाँ से जुड़ी हुई है। ऐसी और दो चार मिसालें उन्होंने दी। उन्होंने कहा कि ये जो बात कही जाती है कि आस्था है, ये आस्था बेबुनियाद नहीं हो सकती है, आस्था की कोई बुनियाद बताइए। उसके बाद उन्होंने कहा कि देखिए कोई तारीखी किताब में कहीं यह तस्करा है, रामायण के अंदर, पुराणों में, कि राम यहीं पैदा हुए। तीसरी बात ये कही कि देखिए आपने जो इलाहाबाद हाईकोर्ट के अंदर जो गवाह आपने पेश किए थे, उन गवाहों ने राम का जो पीरियड है उसके बारे में मुतज़ाद दावे किए हैं। किसी ने कहा लाखों साल पहले राम पैदा हुए थे, किसी ने कहा हज़ारों साल पहले पैदा हुए थे, किसी ने कहा सैकड़ों साल पहले पैदा हुए थे। तो जब आपको राम के दौर के बारे में मुतय्यन तौर पे मालूम नहीं है, लेकिन ये ज़रूर मालूम है कि राम कहाँ पैदा हुए थे, ये अजीब गरीब बात है। फिर उन्होंने ये कहा कि अकबर के ज़माने में रामचरितमानस तुलसीदास ने अयोध्या में बैठकर लिखा था। रामचरितमानस में अयोध्या में तुलसीदास के रामचरितमानस लिखने के बाद मुल्क में राम मंदिरों के तामीर का सिलसिला शुरू हुआ। उससे पहले राम मंदिर तामीर नहीं होते थे। राम को एक अफसानवी किरदार माना जाता था, एक बादशाह माना जाता था, लेकिन रामचरितमानस लिखने के बाद में एक अवतार की शक्ल में उनको कबूल किया गया। तो उन्होंने कहा कि रामचरितमानस लिखने वाले शख्स ने, जो राम का बहुत बड़ा भक्त था, डिवोटी था, अकबर के ज़माने में अयोध्या में बैठकर 60 साल बाद बाबर के मस्जिद बनने के रामचरितमानस लिखी, और रामचरितमानस में कहीं ये जिक्र नहीं किया कि मेरी राम की जन्मभूमि को मुसलमानों ने तोड़कर मस्जिद बना ली। अकबर का ज़माना था, अगर उस मौके पर इस तरह की कोई बात कही जाती तो शायद वो जगह वापस हो चुकी होती। और उनका ये बात जो हम फरीक मुखालिफ तरफ से कही गई है कि मुसलमान इस्लामी शरीयत की रोशनी में किसी मंदिर को तोड़कर या किसी की ज़मीन पर नाजायज़ कब्रा करके मस्जिद नहीं बना सकते, वो मस्जिद नहीं होगी, तो उनका हमारा स्टैंड है ये। लेकिन आप ये तो साबित कीजिए कि किसी मंदिर को तोड़कर, किसी इबादतगाह को तोड़कर या किसी की ज़मीन पर नाजायज़ कब्जा करके ये मस्जिद बनाई गई। फिर हमने बाबर के बाबरी मस्जिद पर जो कुतबे लिखे हुए थे वो कुतबे पेश किए जो पर्शियन में थे। फिर उन्होंने दीवारों की कुछ फोटोग्राफ दाखिल किए थे और ये कहा देखिए ये नक्श है, इसके अंदर जो है स्वास्तिक बना हुआ है, इसके अंदर ये सब चीज़ें बनी हुई है। तो ये बात उन्होंने कही कि साहब ये जो फोटोग्राफ आप दे रहे हैं, पहले तो इसमें कोई चीज़ वाजे नहीं है, फिर भी ये फोटोग्राफ कब लिए गए? 1990 में लिए गए, जबकि मस्जिद आपके कब्ज़े में थी, आप जो चाहते हैं जो नक्श नगार बना देते उसके ऊपर। तो ये भी कोई सबूत नहीं है इस बात के लिए कि ये कोई हिंदुओं की कोई ज़मीन है। तीसरी बात उन्होंने कही कि ये जो बात कही जा रही है कि ट्रैवलर्स ने, सयाहों ने, खास तौर से टिफिन थेलर ने, इन लोगों ने ये कहा है कि ये राम जन्मभूमि है। पहली बात तो है कि ट्रैवलर्स के रिकॉर्ड की कोई सनद नहीं होती है। ट्रैवलर्स इससे उससे बात सुनकर कोई चीज़ लिख देते हैं, उनकी कोई लीगल हैसियत नहीं होती है। फिर भी उन्होंने मुतय्यन तौर पर यह बात नहीं कही है अपने सफ़रनामों में कि यहाँ ही पर राम पैदा हुए थे। ये कहा कि लोगों का ये ख्याल है, लोगों का ये दावा है, बाज़ लोग ये कहते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि निर्मोही अखाड़ा जो अब ये दावा कर रहा है कि ये टाइटल, ये इस जगह का टाइटल हमको दे दिया जाए, तो उन्होंने कहा कि निर्मोही अखाड़ा ने 1855 में पहली बार राम चबूतरा बनाया गया, उससे पहले तक इस ज़मीन से में कोई तनाज़ा नहीं था, और 1855 से 1885 तक वहाँ मूर्तियाँ रखी थी, वहाँ पूजा पाठ होती थी। 1885 में इन्होंने दावा किया और उस दावे को कि यहाँ पे शर्त डालने की इजाज़त दी जाए, उस दावे को अदालत ने रिजेक्ट कर दिया और उस दावे में इनके मिल्कियत के राइट को भी ख़त्म कर दिया कि मिल्कियत का इनका कोई राइट नहीं, इनको सिर्फ पूजा का हक हासिल है, ये शिवाइट है, पूजा करने वाले पुजारी हैं, इससे ज़्यादा इनकी हैसियत नहीं है, ये मिल्कियत का दावा नहीं कर सकते। और इनका दावा अगर जो भी था पूजा का, वो भी चबूतरे पर था।
अंदर पे नहीं था। तो ये तो किसी भी तरह से इस केस के अंदर फरीक नहीं बन सकते। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये जो कह बात कही जा रही है कि इस मस्जिद के सिलसिले में कोई दस्तावेज, एक तो ये कि हमने रेवेन्यू रिकॉर्ड, लैंड रिकॉर्ड, ये सबसे ये साबित होता है कि मस्जिद है। इसके अलावा मुगलिया दौर में भी और उसके बाद अंग्रेज़ों के दौर में भी मस्जिद को जो ग्रांट दी जाती थी उसकी सनदें भी सबमिट की गई। ये देखिए, ये सबूत है इस बात का कि मस्जिद एक ऑथेंटिक मस्जिद थी, उस पर कोई तनाज़ा नहीं था और मस्जिद के मेंटेनेंस के लिए बाज़ाब्ता हुकूमत से ग्रांट मिलती थी। और आखिर में एडवोकेट जनरल के ज़रिए से, उनके यानी अंग्रेज़ों के जो जनरल थे, आखिर गवर्नर जनरल, उनके ज़रिए से बाज़ाब्ता तहरीरी तौर पर ये कुछ जायदादें उसके लिए वक्फ की गई मस्जिद के लिए। फिर उन्होंने ये कहा कि 1934 के बाद एक वहाँ कम्युनल राइट हुआ था। उस कम्युनल राइट में देखिए, वो हनुमानगढ़ी थी वहाँ पर और बाद मुसलमानों की तरफ से ये दावा था कि ये किसी मस्जिद को तोड़ के बनाई गई है, तो वो कुछ जमा हुए थे कि भाई हम जाके आज कब्ज़ा करेंगे। तो बैरागी उन्होंने और ज़्यादा जमा कर लिए हनुमानगढ़ी के लोगों ने, तो बैरागियों ने उन मुसलमानों पर हमला किया और सबको शहीद कर दिया और शहीद किया उन्होंने, उन्होंने आके पना ली थी बाबरी मस्जिद में, यहीं आके शहीद कर दिया। लेकिन उन्होंने उनको शहीद करने के बावजूद भी बाबरी मस्जिद पर कब्ज़ा नहीं किया, इसलिए उस वक्त तक कोई तनाज़ा ही नहीं था कि ये बाबरी मस्जिद हमारी मंदिर है और यहाँ राम पैदा हुए। ये भी एक सबूत है कि भाई बैरागियों, अच्छा फिर बैरागियों के ज़रिए से जो मस्जिद को नुकसान पहुँचा था, उस नुकसान की हुकूमत की तरफ से पूरी अयोध्या के हिंदुओं पर पेनल्टी लगाई गई थी और वो पेनल्टी से जो पैसा मिला था उस पर मुसलमानों के जो वहाँ के मुतवल्ली थे और जो वहाँ के इमाम साहब थे उनको भी दिया गया था। और ये वो मस्जिद को असरनो हुकूमत ने तामीर करके उसमें क्या क्या खर्च हुआ उसकी तमाम दस्तावेजात हमने सबमिट की हुकूमत के रिकॉर्ड से कि ये तामीर के ऊपर ये खर्च आया और ये जमा पैसा इनसे जमा हुआ, ये पैसा बाकी है, ये पैसा इनको दिया जा रहा है। और उसके बाद बाज़ाब्ता मस्जिद मुसलमानों को हैंड ओवर की गई कि आप नमाज शुरू करें। ये पूरे सबूत कोर्ट के सामने फराहम किए गए। उसके बाद हमने 1528 से लेकर यानी बाबर के बाबरनामा, बाबर की वसीयत, ये सब चीज़ें दाखिल की कि इसके ये बताने के लिए कि बाबर के बारे में ये जो बात कही जा रही है वो कम्युनल रूलर था, इन्वेडर था वगैरह था, उसकी नसीहत आप देख लीजिए जो उसने अपने बेटे हुमायूं की थी। उसने साफ तौर पे कहा था कि इस यहाँ एक आबादी, जो आबादी रहती है मुकामी आबादी, वो पूजा करती है, वो गाय को पूछती है, गाय को ज़बाना किया जाए, हिंदू और मुसलमानों सब के साथ अच्छा व्यवहार किया जाए, आप लोगों का वो का ध्यान रखें वगैरह वगैरह, बहुत सारी बातें उसमें थी। फिर आईने अकबरी को पेश किया गया, अकबर के ज़माने में जो लिखी गई थी, अब उसमें भी कहीं इसका कोई जिक्र नहीं था कि यहाँ कोई अयोध्या में कोई मस्जिद मंदिर को तोड़ के मस्जिद बनाई गई। तो ये सब सबूत और ये सब चीज़ें दलायल के साथ में कोर्ट के सामने रखे गए और फरीक़े मुखालिफ अपने पूरे केस में आस्था के से पर ही अड़ा रहा कि ये हमारी आस्था है, लेकिन आस्था के हक़ में वो कोई सबूत फराहम नहीं कर सकते। आस्था के सिलसिले में कोई ऐसी आसार और क़रायन भी नहीं पेश कर सका जिससे कि, और आस्था के लिए भी वो ये साबित नहीं कर सका कि ये हमेशा से आस्था रही है यहाँ पर। और एक बात और भी है कि हमने ये कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो रिपोर्ट आई है, तीन लोगों ने अलग अलग वकीलों ने इस पर बहस की, यानी डॉक्टर राजू धवन ने पूरे मिजमुला पूरे केस पर बहस की और बहुत ही मुदल्लल बहस की, और उसके अलावा शेखर नाफड़े ने लिमिटेशन के मसले पर और रेस जुडिकेटा के मसले पर बहस की। रेस जुडिकेटा ऐसा कहते हैं कि अगर किसी मुकदमे का कोई फैसला हो चुका है तो उस मुकदमे को बार बार अदालत सामने नहीं लाया जा सकता। हमारा कहना ये था कि 1885 में इस पर जो फैसला आ चुका है उस पर रेस जुडिकेटा अप्लाई होता है और निर्मोही अखाड़े को दोबारा मुकदमा दायर करने का कोई हक हासिल ही नहीं था इस केस में। फिर तीसरी बात, इन्होंने मीनाक्षी अरोड़ा ने
आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की के सबूतों पर बहस की। पहली बात तो उन्होंने ये कही कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जो खुदाई की है उस खुदाई में कहीं भी वो 85 कसौटी पिलर नहीं निकले, जिसमें ये दावा किया जा रहा था कि इसके नीचे 85 कसौटी पिलर है जिसके ऊपर एक भव्य मंदिर तामीर था। जो उन्होंने पिलर बेसिस दिखाए हैं, यानी यहाँ पे पिलर बेसिस हैं, उस पिलर बेसिस में भी वो अलग अलग दौर के हैं और उसमें सेंचुरीज का फ़र्क है। तो क्या कोई ऐसी इमारत हो सकती है जो इस तरह अलग अलग पिलर्स पर, जो कई कई सदियों पहले तामीर हुए, उस पर कोई भव्य मंदिर हो सकता है? तो ये बिल्कुल फजूल सी बात है। और तीसरी बात यह कि उन्होंने जो छोटे छोटे आर्टिफैक्ट निकाल के दिखाए हैं वो भी भराव की ज़मीन से निकले हैं। और ये आर्कियोलॉजी का उसूल है, बुनियादी उसूल है, कि नेचुरल साइल से जो सबूत मिलते हैं उन्हीं को सबूत माना जाता है और फिलिंग लैंड से, भराई की ज़मीन से जो सबूत मिलते हैं उन्हें सबूत के तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता है। और जो चीज़ दिखाई जा रही थी वो छोटे छोटे आर्टिफैक्ट से, जो उन्होंने कहा कि ये शुमाली हिंद के मंदिरों में इस्तेमाल होते थे, और यही बुनियाद थी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट की। फिर हमने कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कई चीज़ों को नज़रअंदाज किया, अपनी रिपोर्ट में पेश नहीं किया। पहली बात तो ये थी कि वहाँ एक बड़ी दीवार निकली नीचे में, वो दीवार जो थी वो ईदगाह की दीवार थी, इसलिए कि उसमें जो मोर्टर इस्तेमाल हुआ, जो गारा और मिट्टी इस्तेमाल हुई थी, वो वही थी जो मुगलिया दौर से पहले नहीं इस्तेमाल होती थी, और वही चीज़ बाबरी मस्जिद के अंदर भी इस्तेमाल हुई है तामीर में। तो वहाँ एक ईदगाह थी, और इसलिए भी कि वो पश्चिम के साइड में थी और एक ही दीवार होती है ईदगाह में, वो ईदगाह की दीवार थी। तो हिंदू फरीक ने कहा चूँकि आपने इलाहाबाद हाई कोर्ट में ये मसला नहीं उठाया था इसलिए आप इसको आप नहीं कर सकते। फिर हमने ये कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अपनी खुदाई के दौरान में वहाँ कब्रें निकली थी, और वो कब्रें से भी ये साबित होता था कि ये मुसलमानों की कब्रें हैं, और वहाँ बड़े पैमाने पर जानवरों की हड्डियाँ निकली थी, उन जानवरों की हड्डियों को भी बतौर सबूत नहीं पेश किया गया, उसमें रिकॉर्ड में नहीं लिया गया, जबकि उससे ये साबित होता है कि यहाँ रहने वाली आबादी जो थी वो गोश्तखोर थी। फिर तो उसको हमने कहा कि भाई आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो रिपोर्ट है वो कहीं से भी हिंद ये इसको साबित। अच्छा, फिर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने मुतय्यन तौर पे इस बात का कोई जवाब नहीं दिया था कि वहाँ किसी हिंदू मंदिर को तोड़ के बाबरी मस्जिद तामीर की गई, लिहाजा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को इस केस में उसकी रिपोर्ट को एज ए सबूत नहीं माना जा सकता। हमने ये बात कही कि बाबरी मस्जिद किसी नाजायज ज़मीन पर कब्जा करके किसी मंदिर को तोड़ के तामीर नहीं की गई 1528 में बाबर ने के एक वक्त उसने। अच्छा, दरमियान में एक बात और कही गई और शिया वक्फ बोर्ड कूद पड़ा इसके अंदर कि ये ज़मीन तो शियों की ज़मीन है, मीर बाकी शिया था, इसलिए ये हमको दी जाए और हम हिंदुओं को गिफ्ट करते हैं। तो हमारे तरफ से बात कही गई कि 1986 में, 1946 में शियों ने एक बार और दावा किया था और ये केस खारिज कर दिया गया था। ये कहा कि नहीं, ये सुन्नियों की ज़मीन है और सुन्नी वक्फ बोर्ड की तहवील में है, चुनांचे ये आपको नहीं दी जा सकती। तो 1946 के बाद से 2018 तक के शिया वक्फ बोर्ड या शिया ने कभी दावा नहीं किया दोबारा उस मस्जिद के ऊपर में। तो सवाल ही पैदा होता है कि वो आज इस दावा करने के पोजीशन में है? तो अदालत ने उनको खारिज कर दिया, कहा कि नहीं, आप मुदाखलत नहीं कर सकते, आपका कोई राइट नहीं है इस मामले में दाखिल होने का। तो आप देखिए कि इस पूरे मामले के अंदर कानूनी तौर पर जो चीज़ें हुई, मुल्क के माहौल को जिस तरह प्रगंदा किया गया, जो बहस अंदर हो रही है और मीडिया में जिस तरह दिखाया जा रहा है, मिसाल के तौर पर आखिरी बहस में एक बात मुतय्यन तौर पे ख़ास तौर से राजू धवन साहब ने इसको तस्लीम करवा लिया था अदालत से कि किसी ने कोई चीज़, कोई रिकॉर्ड, कोई दस्तावेज़ इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच में नहीं पेश किया तो वो यहाँ नहीं पेश करेगा, कोई नया सबूत नहीं लाया जाएगा। तो ये बात मान ली गई। चुनांचे जब एक विकास सिंह एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट, जब दो किताबें पेश कर रहे थे अदालत में,
उन्होंने लिखी कि ये 2016 मैंने लिखी हैं, मैं इसको रिकॉर्ड पर रखना चाहता हूँ, आप अदालत से कहा कि आप इसको पढ़ें। तो उस पर डॉक्टर राजधवन ने एतराज़ किया कि ये 2016 की किताबों कैसे आप पेश कर सकते हैं, ये तो बात तय हो चुकी है, जो चीज़ आपने इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में नहीं पेश की वो यहाँ नहीं पेश की जाएगी। तो उन्होंने कहा ठीक है मैं ये कागजात पेश करता हूँ, इसमें एक नक्शा भी है। तो उन्होंने उसको ले लिया और ये पूछा जिस जस्टिस से क्या मैं इसको इसका मैं क्या करूँ, फाड़ दूँ इसको? तो उन्होंने कहा कि हाँ निकाल दीजिए आप उसको उसमें से। तो उन्होंने उसमें से नक्शा निकाल के फाड़ दिया। अब पूरे बहस चल रही है सोशल मीडिया में कि राम के जन्मभूमि के नक्शे को राजू धवन ने फाड़ दिया और ये कर दिया वो कर दिया। जब लंच के बाद दोबारा अदालत लगी तो उस पर राजू धवन ने कहा साहब भाई ये सोशल मीडिया पे ये बहस चल रही है, आप ज़रा बता दीजिए कि मैंने आपकी इजाज़त से किया था ना ये। तो उन्होंने कहा हाँ आप पब्लिक में कह सकते हैं कि मैंने इजाज़त दी थी आपको फाड़ने। तो ये सब होता रहा, अदालत के अंदर बहस कुछ हो रही है, मीडिया में कुछ दिखाया जा रहा है, और आखिर में जब ये मुकदमा तकरीबन आखिरी स्टेज में पहुंच गया, 16 अक्टूबर को फाइनल हियरिंग थी और उस वक्त जवाब दर जवाब जब जवाब चल रहे थे, आखिर में बहस कंप्लीट होने के बाद उस दिन अदालत में पंचू साहब के तरफ से, जो इसमें सालिसी कमेटी के एक मेंबर थे, एक दरख्वास्त दी गई कि जफर फारूकी साहब चेयरमैन वक्फ बोर्ड को सिक्योरिटी फराहम की जाए, इसलिए कि उनकी जान को ख़तरा है। और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने यूपी गवर्नमेंट को ये हुक्म दिया था कि वो उन्हें सिक्योरिटी फराहम करें। और उसके बाद फिर एक बात ये आई कि सालिसी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट बंद लिफाफे में अदालत को पेश की, लेकिन वो रिपोर्ट देखिए जब सालिसी कमेटी दोबारा अपॉइंट हुई थी, दोबारा जब सालिसी कमेटी ने ये कहा था कि हमारे पास में सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के तरफ से और निर्वाही अखाड़ा इसमें पार्टी नहीं है, निर्मोही अखाड़ा है पार्टी, उनके तरफ से ये बात कही गई है कि इस मसले को दोबारा सालिसी कमेटी कोशिश करे और कोई मसले का हल समझौते के जरिए से निकल जाए, इसमें कोई एक फरीक हारेगा कोई एक फरीक जीतेगा, इससे मुल्क के हालात ख़राब हो जाएंगे, इसलिए अगर मसालहत के जरिए से कोई मसले का हल निकल सकता है तो उसको निकाला जाए। तो ये अदालत ने पूछा कि भाई हमारे पास में सालिसी कमेटी की तरफ से ये बात आई है, तो उस वक्त सब फरीकों ने, पूरे तमाम हिंदू फरीकों ने भी और मुसलमानों के जितने फरीक वहाँ मौजूद थे सब ने उसको रिजेक्ट कर दिया, कहा कि सालिसी कमेटी अपना काम कर चुकी है, किसी नतीजे तक हम पहुँचे नहीं हैं, अब वक्त ज़ाया न किया जाए, हम तो केस लड़ेंगे। तो जस्टिस गगोई ने ये कहा कि ठीक है आप लोग यहाँ रहिए, लेकिन जो लोग भी सालिसी के अंदर जाना चाहते हैं वो पैरेलल काम होता रहेगा, और सालिसी कमेटी को ऑर्डर किया कि जो जिस नतीजे पर भी आप पहुँचे उसे आप बंद लिफाफे में कॉन्फिडेंशियली हमारे हवाले कर दें। लेकिन ये हवाले तो किया गया अदालत के, सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन ये प्रेस को भी लीक हो गया सिलेक्टिवली। और आप देखिए सिलेक्टिव लीक कैसे किया गया, यानी ये जी टीवी को नहीं दिया गया, आज तक को नहीं दिया गया, ये दिया गया NDTV को, ये दिया गया द वायर को, NDTV को, ताकि जिन मीडिया के जिन चैनल पर और जिन मीडिया के जिन इदारों पर लोगों का ज़्यादा एतमाद है, जिनको सेकुलर समझा जाता है, जिनको यानी इंसाफ पसंद जाता है, उनके तरफ से कोई बात आएगी शायद ज़्यादा काबिल कबूल होगी। और दूसरे दिन अखबार में ये खबर आई कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने ये कहा कि अगर ये शर्तें मान ली जाएं तो हम इस केस को विड्रॉ कर लेंगे। शर्तें क्या थी, वही शर्तें थी जो पहले रखी गई थी। और इस दरमियान में आपको मालूम होना चाहिए कि एक मुसलमानों के कुछ ब्यूरोक्रेट्स और कुछ सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स की एक मीटिंग लखनऊ में भी हुई थी, और लखनऊ में 5-स्टार होटल के अंदर हुई थी, और उस होटल में उन्होंने ये तय कि जमीरुद्दीन शाह साहब उसके चेयरमैन थे उस कमेटी मीटिंग के, और उन्होंने भी ये सब बातें कही थी जो बातें अब अदालत में पेश की जा रही थी, कि अगर यानी ये कहा गया सुन्नी सेंट्रल बोर्ड ने कहा कि अगर बाबरी मस्जिद के अलावा किसी और ज़मीन पे कोई तनाज़ा ना पैदा किया जाए और 1991 के कानून को सख्त बना दिया जाए और आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत जो मस्जिद हैं उनमें नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दी जाए, तो हम इन शर्तों, अगर हुकूमत ये शर्तें हमारी मान लें
तो हम इस मुकदमे को वापस ले लेंगे। एक साहब और हैं, एक ज़रा इसमें समझने की कोशिश कीजिए किस तरह से अदालत में असरअंदाज होने की कोशिश की जाती है। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के पहले एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड हुआ करते थे शाहिद रिजवी साहब। शाहिद रिजवी साहब दरमियान में बीजेपी गवर्नमेंट ने उनको किसी कमेटी में अपॉइंट कर लिया, तो वो अखिलती सेल ने, उसके अखिलती वजारत ने, तो उन्होंने ये कहना शुरू किया, हमारे पास भी आए, पर्सनला बोर्ड के पास भी आए कि देखिए साहब मुकदमे का फैसला हमारे हक में तो होगा नहीं, तो क्यों ना हम कुछ मसालियत कर लें, कुछ चीज़ें हासिल कर लें। तो हम लोगों ने उनसे कहा कि नहीं, आप ये कोशिश मत कीजिए। लेकिन देखा कि जब एक आदमी एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड का और वो इस तरह की बात कर रहा है, तो हमने सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को आमादा किया कि आप इनको विड्रॉ कर लीजिए। और शकील सैयद साहब भी पहले भी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड थे, तो सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने एक अप्लीकेशन दी थी रजिस्ट्रार को सेक्रेटरीट में कि हम शाहिद रिजवी को इस मुकदमे से निकाल रहे हैं, वो हमारे वकील नहीं होंगे। वो दरख्वास्त अभी पड़ी थी। अब शाहिद रिजवी साहब ने दूसरे दिन, यानी उन्होंने कोशिश दरमियान में और की थी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड की तरफ से, जब उन्होंने दोबारा असालिसी में जाने का मौका को फैसला किया, तो उन्होंने एक कोशिश और की थी कि शकील सैयद साहब को हटाकर इनको बना दिया जाए। तो हमने तरफ से ये जवाब दिया गया कि आपको जो कुछ कहना है आप अदालत से कहिए, हमको मत कहिए। अदालत से उन्होंने कहा नहीं। तो 17 अक्टूबर को शाहिद सिद्दीकी साहब ने प्रेस को ब्रीफ किया कि जो कुछ अखबार में सुन्नी सेंट्रल बोर्ड की तरफ से आया है वो सही है, हम उसकी तस्दीक करते हैं, कि उन्होंने इस तरह के शर्तों के साथ विड्रॉ करने की बात कही। चुनांचे हम लोगों ने ये फैसला किया डॉक्टर राजू धवन की के मशवरे से कि तमाम फरीकों की तरफ से एक स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट को दिया जाए कि पहली बात तो ये है कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को अगर विड्रॉ करने के बारे में कोई करना है तो उन्हें पहले अखबार में नोटिफिकेशन देना होता है, फिर उसके बाद उन्हें जो है ये अदालत को दरख्वास्त देनी पड़ती है। ये जो सालेसी कमेटी की तरफ से इनडायरेक्टली बात आ रही है, ये बात कानूनी तौर पर सही नहीं है और हम इस समझौते को रिजेक्ट करते हैं। और बी के दूसरी बात ये कि जफर फारूक साहब ने ऑन रिकॉर्ड कुछ नहीं कहा मीडिया से, ये तो सालेसी कमेटी की तरफ से आ रहा है। और उसके बाद ये दरख्वास्त दी गई अदालत को, और साथ साथ में सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के जो CEO थे उन्होंने ये कहा कि ये जफर फारूक साहब का पर्सनल ओपिनियन हो सकता है, ये बोर्ड का फैसला नहीं है। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड एक वन मैन पार्टी नहीं होती है, वन मैन बोर्ड नहीं होता है, बल्कि उसमें 7 या 8 मेंबर हैं, उनमें से किसी को कॉन्फ्रेंस में नहीं लेकर इन्होंने बालाई कर लिया था। और आपको ये बात भी मालूम होगी कि जफर फारूक के खिलाफ 3-4 दिन पहले यूपी गवर्नमेंट ने CBI को एक दरख्वास्त दी है कि इनके खिलाफ जो करप्शन के मुकदमात हैं उसकी इंक्वायरी CBI करे। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के चेयरमैन और शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन दोनों के खिलाफ इंक्वायरी सेटअप कराई गई है CBI के जरिए से। तो एक दबाव बनाया गया किसी तरह से, तो ये सब तमाम हरबे इख्तियार किए गए इसके अंदर। बहरहाल मुकदमे का फैसला क्लोज हो चुका है, यानी मतलब मुकदमा की प्रोसीडिंग क्लोज हो गई है, फैसले के लिए इसको रिजर्व कर दिया गया। मोल्डिंग ऑफ रिलीफ में हमारे तरफ से भी और सब लोगों की तरफ से भी चीज़ें दे दी गई हैं। अब अदालत को 17 नवंबर से पहले, 17 नवंबर पहले हमारा अंदाज़ा है कि 15 नवंबर तक इस मुकदमे का फैसला आएगा। सवाल ये पैदा होता है कि फैसला क्या आएगा। आप इस वक्त स्पेकुलेट ही कर सकते हैं, इंकयास आरा ही कर सकते हैं। एक तो हमने ये बात भी कही है पर्सनला बोर्ड की रेजोल्यूशन में, अभी 12 अक्टूबर को जो मीटिंग हुई थी लखनऊ में, उसमें ये बात साफ तौर पे कही है कि हकायक शवाहद दलायल और दस्तावेजात की रोशनी में अगर इस मुकदमे का, मुल्क के वक़ार का मसला है, अदलिया के वक़ार का मसला है, सिर्फ हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया इस मुकदमे को देख रही है, इसलिए मुल्क के दस्तूर के तकाजे को, मुल्क के दस्तूर के और लॉ ऑफ द लैंड को जहन में रखते हुए अदालत को इस मसले का फैसला करना चाहिए। लेकिन इसमें हम ये सोच सकते हैं कि क्या फैसला आ सकता है। एक फैसला तो ये हो सकता है कि लखनऊ में जो वन थर्ड का जो फैसला हुआ था, अदालत उसको रिटेन कर दे, उसको बाकी रख दे। इसका इम्कान इसलिए नहीं है कि उस फैसले के खिलाफ तब सब फरीक अदालत में आए हैं, किसी फरीक ने उसको कबूल नहीं किया, ना हिंदुओं ने कबूल किया ना मुसलमानों ने। एक बात ये भी कही जाती है लोगों की तरफ से
کہ عدالت جو ہے وہ اتنے سینسیٹیو مسئلے پر بجائے کسی ایک فریق کی حمایت کرنے کے وہ تینوں کے حق میں وہ فیصلے کو باقی رکھے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے اس حقائق دلائل شواہد ثبوتوں کے بنیاد پہ اس فیصلے کو مسلمانوں کے حق میں کرتے. تیسرا فیصلہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ تمام چیزوں کو درکنار کرتے ہوئے ہندوؤں کی آستھا کو بنیاد بنا کر کہے کہ کروڑوں ہندوؤں کی آستھا ہے غلط یا صحیح جو بھی ہے اس مقدمے کا فیصلہ ہندوؤں کے حق میں کرتے. لیکن عدالت کو تمام چیزوں کے ریپرکشن پہ بھی نظر رکھنی پڑے گی. مسلمانوں کے حق میں اگر مقدمے کا فیصلہ کیا جائے گا تو کیا ہوگا, ہندوؤں کے حق میں کیا جائے گا تو کیا ہوگا, اور اگر ون تھرڈ کا مسئلے کا فیصلہ کیا جائے تو اس کے نتیجے میں کیا صورتحال ہوگی, تنازع باقی رہے گا, مسئلہ کا حل نہیں ہوگا. ایک اور فیصلے کے بارے میں لوگ قیاس آرائی کر رہے ہیں اور وہ فیصلہ یہ ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ نہ ہندوؤں کے حق میں فیصلہ آئے نہ مسلمانوں کے حق میں فیصلہ آئے, نہ ون تھرڈ دیا جائے نہ پورا دیا جائے, بلکہ یہ کہا جائے کہ یہ زمین سے ہندو اور مسلمان دونوں کے جذبات اور دونوں کی آستھائیں جڑی ہوئی ہیں اور اس بات کا اندیشہ ہے کہ کسی ایک فریق کے حق میں مقدمے کا فیصلہ ہوگا تو اس سے ملک میں فرقہ وارانہ صورتحال بہت کشیدہ ہو جائے گی, دنگے ہوں گے وغیرہ وغیرہ. چنانچہ ملک کے ماحول کو دیکھتے ہوئے, سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے, فرقہ وارانہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ جگہ کسی کو نہ دی جائے, یہاں ایک نیشنل مونومنٹ بنا دیا جائے اور یہ مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو جو 67 ایکڑ زمین حکومت نے اکوائر کی تھی 93 میں. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ بابری مسجد کی شہادت کے بعد نرسمہا راؤ گورنمنٹ نے 67 ایکڑ زمین بابری مسجد کے اراؤنڈ وہاں پہ اکوائر کر لی تھی. اس میں کچھ مندر تھے, کچھ لوگوں کے گھر تھے, وہ سب ڈیمولش کر کے اکوائر کر لیے گئے تھے. اور یہ کہا تھا اس اکویزیشن لا میں کہ اگر یہ زمین اکوائر کی جا رہی ہے, یہاں ایک مسجد ہوگی, یہاں ایک مندر ہوگا رام مندر, یہاں ایک مسجد ہوگی, یہاں ایک لائبریری ہوگی, یہاں شردھالوؤں کے لیے جگہ ہوگی وغیرہ وغیرہ. عدالت میں اس کیس کو چیلنج کیا گیا جسے اسماعیل فاروقی کیس کہا جاتا ہے. 94 میں عدالت نے اس مقدمے کا پانچ ممبر بینچ تھی. ایک تو صدارتی ریفرنس کیا گیا تھا نرسمہا راؤ کی طرف سے کہ عدالت یہ بتائے کیا بابری مسجد سے کے بننے سے پہلے وہاں کوئی ہندو مندر تھا. تو عدالت نے اس پریسیڈنشل ریفرنس کو ریجیکٹ کر دیا, یہ ہمارا کام نہیں ہے. اس کے بعد دوسرا یہ ایشو تھا کہ یہ جو اکوائر کی زمین کو اس کو چیلنج کیا گیا تھا تو اس پہ 3:2 ججمنٹ آیا. جسٹس ورما نے یہ کہا کہ بابری مسجد کی اسپیشل سگنیفیکنس نہیں ہے. مسلمانوں میں تین ہی مسجدیں ایسی ہیں جن کی اسپیشل سگنیفیکنس ہے, جن کو ہٹایا نہیں جاتا, جن کو منتقل نہیں کیا جاتا, جن کو توڑا نہیں جا سکتا. ایک خانہ کعبہ, ایک مسجد نبوی اور ایک بیت المقدس. اس کے علاوہ کوئی بھی مسجد کو اکوائر کیا جا سکتا ہے. یہ پہلی بار ہندوستان کے اندر عدالت نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ وقف کی زمین کو, خاص طور سے مسجد کی زمین کو بھی اکوائر کیا جا سکتا ہے پبلک انٹرسٹ. جسٹس احمدی اور جسٹس بھڑوچا جو دونوں مائنٹی کے ججز تھے انہوں نے اس ایکوزیشن کو غلط قرار دیا. البتہ جسٹس ورما نے جو مقدمہ لکھا تھا اس میں میجورٹی ججمنٹ, اس میں یہ بات کہی تھی کہ جو کیسز ختم کر دیے گئے ایکوزیشن کے نتیجے میں وہ کیسز دوبارہ بحال کیے جاتے ہیں. بابری مسجد کا مقدمہ چلے گا اور مقدمے کا فیصلہ اگر مسلمانوں کے حق میں ہوتا ہے تو مسلمانوں کو نہ صرف بابری مسجد کی زمین دی جائے گی بلکہ مسجد تک جانے کے لیے راستہ دیا جائے گا اور مسجد میں حوض وغیرہ کی ضروریات کے لیے بھی زمین دی جائے گی. اس کے بعد انہوں نے یہ پوچھا تھا گورنمنٹ کے وکیل سے کہ اگر مسلمان مقدمے کا فیصلہ ہار جاتے ہیں تو کیا ایکوزیشن کی اسکیم کے تحت میں آپ اس 67 ایکڑ زمین میں مسلمانوں کو مسجد بنانے کی زمین دیں گے. تو اس میں گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے انہوں نے جواب دیا تھا کہ گورنمنٹ از باؤنڈ بائی دا لا, یعنی اس قانون کے تحت میں, ایکوزیشن قانون کے تحت گورنمنٹ باؤنڈ ہے اسی 67 ایکڑ زمین کے اندر مسلمانوں کو بھی مسجد تعمیر کرنے کی اجازت دے. تو یہ اب عدالت یہ کہہ سکتی ہے
کہ 67 ایکڑ زمین میں اس جگہ کو چھوڑ کر جو بابری مسجد کی زمین ہے, باقی ماندہ زمین میں ایک مسجد تعمیر کی جائے, ایک مندر تعمیر کیا جائے, اور باقی زمین جو بچ گئے وہ واپس جن لوگوں سے لی گئی ان کو واپس کر دی جائے. یہ صورتحال اس مقدمے کے اندر نکل کر سامنے آ رہی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اس صورتحال کے اوپر میں جو بھی فیصلہ ہو, یعنی بظاہر ایسا لگتا ہے کہ بابری مسجد کی زمین مسلمانوں کے حق میں ملنے کا, حالانکہ میں نے بتایا آپ کو دلائل, حقائق, شواہد, دستاویزات, ایویڈنسز, ہر چیز سے یہ مسلمانوں کا حق, بابری مسجد کی زمین کسی مندر کو توڑ کے نہیں بنائی گئی, بابری زمین 1949 تک بحثتے مسجد کے استعمال ہوتی رہی. ایک بات اور خاص بتا دوں میں آپ کو کہ بابری مسجد میں جب مورتیاں رکھی گئی تھیں اندر میں, اس موقع پر جس رات میں یہ مورتیاں رکھی گئی اور دوسرے دن مسلمان آئے نماز پڑھنے کے لیے تو تالا لگوا دیا گیا, لیکن دوسرے دن وہاں کے ایک ہندو کانسٹیبل نے پولیس تھانے کے اندر یہ ایف آئی آر درج کروائی. ایف آئی آر کے الفاظ ہیں, یہ عدالت کے اندر ریکارڈ میں موجود ہے, کہ کہا کہ یہ زمین 22 دسمبر 1900 کی رات تک بحثت مسجد کے استعمال ہوتی رہی اور آخری نماز عشاء کی نماز یہاں ہوئی ہے, اور 22 دسمبر کی رات میں کچھ شر پسند عناصر نے, یہ الفاظ ہیں مسکرینٹس, کچھ شر پسند عناصر نے چوری چھپے مسجد کے اندر مورتیاں رکھ کر مسجد کی پوترتا کو بھنگ کر دیا. اور اس پر کمشنر اوگرا نے جو حلف نامہ دیا ہے الہ آباد کے, انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ 22 دسمبر 1949 کی رات تک کی یہ جگہ بحثت مسجد استعمال ہوتی رہی ہے, مسلمان برابر نماز پڑھتے رہے ہیں, 22 دسمبر میں کچھ شر پسند عناصر نے اس میں مورتیاں رکھ کر اس میں تالا لگوا دیا. تو یہ جتنے ریکارڈ ہیں, ریونیو ریکارڈ, لینڈ ریکارڈ, حکومت کے حلف نامے, پولیس کی ایف آئی آر, اور باقی جتنے گیزیٹر یعنی جو گرانٹ ملی ہے, وہ سب چیزیں عدالت کے اندر باضابطہ پیش کی ہوئی دستاویزات موجود ہیں. ہونا تو یہ چاہیے, یعنی عقل کا, عدل کا, حق کا, انصاف کا تقاضا یہ کہ یہ مسجد مسلمانوں کو واپس کی جائے. اور ہم نے یہی اپیل کی آخر عدالت سے کہ عدالت نہ صرف ایک ہمارے حق میں فیصلہ کرے بلکہ ہمیں یہ زمین واپس دلائی جائے تاکہ ہم وہاں مسجد تعمیر کر سکیں. بہرحال جو بھی فیصلہ ہوگا, مسلمان آن ریکارڈ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ واٹ ایور مے بی دا فائنل جوڈیشل ورڈکٹ, اٹ ول بی ایکسیپٹیبل ٹو اس. جو بھی حتمی آخری فیصلہ ہوگا یہ فیصلہ ہمیں قابل قبول ہوگا. یہ امکان ہے کہ یہ 5 ممبر بینچ کا فیصلہ آئے تو آپ ریویو پٹیشن داخل کریں. عام طور پر ریویو پٹیشن میں وہی عدالت سنتی ہے, حالانکہ چیف جسٹس ریٹائر ہو جائیں گے تو کوئی اور ایک آدمی اپوائنٹ ہوگا, اس کے اندر وہی عدالت مقدمے کو سنتی ہے, یعنی دوبارہ سنتی ہے ریویو پٹیشن کو, اور عام طور پہ اپنے فیصلے کو واپس ریٹین کرتی ہے. تو اس لیے بظاہر کوئی ایسا امکان نہیں ہے کہ ریویو پٹیشن میں کوئی مسئلہ بدل جائے. بہرحال جو بھی ہے وہ سچویشن یہ ہے جو میں نے آپ سامنے رکھی ہے. ہمیں اس موقع پر اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ انسانوں کا ضمیر, عدلیہ کا ضمیر, ججز کا ضمیر ان کو اس بات پر آمادہ کرے کہ حق اور انصاف کی بنیاد پر اس مقدمے کا فیصلہ مسلمانوں کے حق میں کریں. بہرحال ہر صورت میں اب ہمارے پاس میں جو کچھ ہم کر سکتے تھے, ایک بات آپ یہ بات بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ اتنے پریشر آئے ہیں مسلمانوں پر ان 70 سالوں میں, ان کی جان, مال, عزت, آبرو پہ حملے کیے گئے, ان کو دھمکایا گیا, ڈرایا گیا, لالچ دیا گیا, ترغیبات دی گئیں, ترہیبات دی گئیں کہ وہ کس طرح سے اس جگہ کو چھوڑ دیں, اور لیکن اتنے کمنل رائٹس ہوئے, اتنے فسادات ہوئے, اتنے لوگ مارے گئے, لیکن مسلمانوں کے سواد اعظم نے, خاص طور سے مسلمانوں کے غریب طبقے نے, مزدور پیشہ طبقے میں کسی نے یہ نہیں کہا کہ مسجد کو سرنڈر کر دیجئے, ہماری جان مال کو محفوظ کر دیجئے. البتہ کچھ ایسے افراد تھے ہمارے درمیان میں, علماء میں سے بھی تھے, خواص میں بھی تھے, جنہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ مسلمان کی جان کی قیمت, جان جو ہے وہ مسجد سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے. کسی نے یہ کہا کہ مالکی مسلک سے مسجد منتقل کی جا سکتی ہے, لیکن مسلمانوں کے علماء کا بھی سواد اعظم اور مسلمانوں کا بھی سواد اعظم اس بات پر متفق تھا کہ ہم مسجد کو سرنڈر نہیں کریں گے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس لڑائی کو اس کے آخری حتمی انجام تک پہنچایا ہے. 70 سال تک اس مقدمے کو لڑا, اپنا پیسہ خرچ کیا, اپنا وقت لگایا, اور
اللہ کے دربار میں کم سے کم ہم یہ کہہ سکیں گے کہ ہم جس کے مکلف تھے اس کو ہم نے پورا کرنے کی کوشش کی. اب باقی سب چیزیں یہ اس مقدمے کا فیصلہ اللہ کی عدالت میں ہے. ایک بات اور سمجھنے کی کوشش کیجئے, یعنی ہمارے لیے یہ یعنی اس کے اندر ایک اطمینان کا پہلو بھی ہے کہ اس مقدمے میں ایسے ایسے افراد نے تعاون کیا ہے, وکیلوں نے, جن کی ہم فیس ادا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں اگر وہ فیس مانگتے. جسٹس سدھارتھ شنکر رے جو وہاں کے گورنر تھے, حکومت کے پہلے چیف منسٹر تھے بنگال کے, بعد میں وہ وکیل تھے, سینئر وکیل تھے عدالت میں, وہ لکھنؤ جاتے تھے اس مقدمے کو لڑنے کے لیے, اور ان کا صرف آنے جانے کا اور وہاں رہنے کا خرچ ہم برداشت کرتے تھے. واقعی وہ کئی دن تک بحث کرتے تھے لیکن انہوں نے ایک فیس چارج نہیں کی. پھر جب سپریم کورٹ میں شیلا دان کا ایک مسئلہ آیا تھا, اس موقع پر بھی جسٹس کپل ایڈوکیٹ کپل سبل, سدھارتھ شنکر رے اور ایڈوکیٹ راجو دھون تینوں نے بحث کی تھی, تینوں سینئر جج تھے, انہوں نے ایک پیسہ چارج نہیں کیا. اور اب مقدمے میں جو 40 دن تک میراتھن بحث چلی ہے, اس میں کپل سبل سوری ڈاکٹر راجو دھون نے جس طرح محنت کی ہے آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے, کہ دن بھر بحث چلنے کے بعد شام میں وہ پورے جونیئرز کو, 7-8 جونیئر جو کی ٹیم تھی ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کے جونیئر تھے, ان کو لے کے گھر چلے جاتے تھے اور 12 بجے رات تک کے اگلے دن کی تیاری کرتے تھے. اور جو کچھ تیاری ہوتی تھی اس تیاری پر یہ جو وکیل سینئر جاتے تھے, یہ صبح 9 بجے وہ تمام چیزیں اور وہ تمام دستاویزات اور وہ تمام چیزیں ریکارڈ چھان چھان کر ان کے ٹیبل پہ لا کے رکھ دیتے تھے. اور کوئی یعنی نہ چھٹی کا دن, ہر دن وہ مصروف رہے. پوری ہندو میتھولوجی کا انہوں نے مطالعہ کیا اور ہندو میتھولوجی سے بھی اس کیس کو کیس کے پرخچے اڑائے انہوں نے. وقف کا مطالعہ کیا, وقف کے تحت میں کیا وہ ہے, اور اس کے علاوہ ہر چیز جو بھی اس مقدمے سے متعلق تھی انہوں نے اس کی اچھی خاصی, یہاں تک کہ ججز کہنے لگے کہ اٹ سیمس دھون یو آر اتھارٹی آن ایون مسلم لا اینڈ ہندو لا, ایسا لگتا ہے کہ آپ ہندو میتھولوجی اور ہندو لا اور مسلم لا پہ اتھارٹی ہیں. اس آدمی نے بھی اس مقدمے میں ایک پیسہ چارج نہیں کیا. شیکھر نافڑے جو ایک بار اپیئرنس کی 11 لاکھ روپے فیس لیتے ہیں, 11 لاکھ, انہوں نے کنسیشن دیتے تھے 6 لاکھ روپے لیے ہم سے, شیکھر نافڑے. اسی طرح میناکشی اروڑا نے بھی کافی کنسیشن دیا, ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ان کے جونیئرس پورے یعنی 40 دن تک صبح 10 بجے سے مقدمہ شروع ہوتا تھا, کبھی 10:30 بجے سے, کبھی 11 بجے سے, لیکن 10 بجے سے شروع ہو جاتا تھا, 10:30 بجے سے لے کر شام کے 4 بجے تک, درمیان میں صرف 1 گھنٹے کا وقفہ ہوتا تھا. یہ سب لوگ اندر رہے اور آخری دنوں میں انہوں نے یہ کہا کہ اب ہم 5 بجے تک چلائیں گے پروسیڈنگ کو, 5 بجے تک پروسیڈنگ چلی. تو یہ آپ دیکھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے ہمارے اوپر, نہیں تو شاید اس مقدمے کی فیس اور تمام خرچے ملا کے کروڑوں روپے دینے پڑتے آپ کو. لیکن یہ مقدمے میں جس طرح ہمارے وکیلوں نے, ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نے, خود جیلانی صاحب کئی دن یہاں کے قیام کرتے رہے, مچھالا صاحب بھی کئی بار یہاں آئے, میٹنگیں ہوئی ہے, یعنی اس کی مقدمے کی تیاری کے لیے بھی کئی لیگل کمیٹی کی کئی بار میٹنگ ہوئی, تمام پہلوؤں سے ہم نے اپنے آپ کو ایکوپڈ کرنے کی کوشش کی کہ کسی پہلو سے بھی کوئی کمی نہ رہنے پائے. تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس مقدمے میں پوری طرح سے ہمارے وکیلوں نے بھی, ان کے جونیئرس نے بھی اور سینئر وکیلوں نے بھی اپنا حق ادا کیا ہے. اب ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ وہ مسلمانوں کو اس میں کامیابی عطا فرمائے اور یہ مقدمہ جو ہے اس طرح سیٹل ہو, اس طرح مسئلے کا حل نکلے کہ اس ملک کے اندر آئندہ اس طرح کے عزائم رکھنے والے لوگوں کو شکست ہو, ان کے حوصلے پست ہوں اور یہ مقدمہ مسلمانوں کے حق میں آئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم واقعنا الحمد للہ رب العالمین.